हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस यहाँ पर थंबनेल देख के समझ चुका हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गाइस क्या आपके पास भी सैमसंग का गैलेक्सी A55 डिवाइस है? जी गाइस, अगर आपके पास भी सैमसंग का गैलेक्सी A55 डिवाइस, आप लोग कमेंट करें कि हमारे पास में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, स्पीकर की आवाज़ ही नहीं आ रही है, तो कैसे ठीक करें। तो गाइस यहाँ पर मैं इस फोन को 100% फिक्स करा रहा हूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात कहूँगा, अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को आप लाइक कर सकते हो, देन चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर आपका कोई और सवाल है कमेंट कर देना, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। तो गाइस क्या आपकी डिवाइस की स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है? आपका सवाल कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, स्पीकर में आवाज़ ही नहीं आ रही है, स्पीकर में धूल मिट्टी चलेगी जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारा मोबाइल है पानी में घुस चुका है, स्पीकर में पानी बच चुका है, कैसे निकालें। तो यहाँ पर मैं आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जो आपको टिप्स एंड सेटिंग्स है सेम सेटिंग आपको फॉलो करेंगे, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% है फिक्स हो जाएगा। चलिए कैसे यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग में। देन जैसे आप सेटिंग में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है एडवांस फीचर, सॉरी SBT पे आना है। जैसे आप SBT पे आओगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है हियरिंग एनहेंसमेंट। इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे हियरिंग एनहेंसमेंट पे, आपको नीचे आना है। यहाँ पर सबसे पहले आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोनो ऑडियो, आपको चेक करना है, ठीक है। ऑफ करके दोबारा से ऑन करना है। एंड नीचे आपको एक दिखाई देगा फ़ोन स्पीकर, ठीक है, वो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट होगा ऑटोमेटिकली बीचों बीच में। एंड अगर आपको लगता है आपका स्पीकर रुका हुआ है, अगर आपका लेफ्ट है या राइट है, तो आपको इसे बीचों बीच में लगा देना है, ऑटोमेटिक साउंड आने लगेगा, ठीक है। एंड आपको लगता है कि पहले से ही भाई हमारा तो बीचों बीच में है, डिफ़ॉल्ट है, तो आपको करना है एक बार लेफ्ट करके दोबारा से राइट करके और बीचों बीच में लगा देना है। ये क्या होगा, अपडेट हो जाएगा, वहाँ से दोबारा से आपको हिला के दोबारा से वहीं की वहीं लगा देना है, अपडेट हो जाएगा ऑटोमेटिक। कभी कभी साउंड रुक जाता है, सिंपली आपको जाना है बैक। एंड गाइस यहाँ पर किसी भाई का सवाल होता है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है तब से स्पीकर की आवाज़ें कम आ रही है या आ ही नहीं रही है। तो वो एक होता है सॉफ्टवेयर इशू, जो कि अपडेट में कभी कभी बग आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। तो आप यहाँ पर सर्विस सेंटर विजिट कर सकते हो या नेक्स्ट अपडेट का वेट कर सकते हो। सिंपली आपको आना है बैक। अब किसी भाई का सवाल होता है हमारे स्पीकर में आवाज़ें कम आ रही है, धूल मिट्टी चली गई, पानी वगैरह चला गया, कैसे निकालें। सिंपली आप किसी को एक ब्राउजर पर जाना है गूगल पे, एंड यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे कि यहाँ पर आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर। आपको सेकंड वाली वेबसाइट पर चले जाना है। एंड यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, जो कि दो प्ले बटन है, बट आप यहाँ पर एक ही प्ले बटन या दोनों में दोनों चला सकते हैं या एक चला सकते हैं। जैसे आप टैप करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, आपके डिवाइस में धूल मिट्टी पानी डस्ट वगैरह कुछ भी हो ये निकाल कर फेंक देगा, आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लीन हो जाएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जैसे आप इस पर दोबारा से टैप करोगे ये ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है, दोबारा से क्लिक करोगे तो ऑन हो जाता है। तो आप लगातार 20-20 सेकंड तक 2-3 बार चला देना है, आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएगा, जिससे प्रॉपर तरीके से साउंड की आवाज़ है वो इंक्रीज हो जाएगी। अगर कमारी किसी भी रीजन से धूल मिट्टी चली गई है, मट्टी वगैरह में आपका डिवाइस गिर चुका हुआ, तो वो निकल जाएगी। तो गाइस यहाँ पर ये थी कुछ सेटिंग। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को आप लाइक कर सकते हो, देन चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर आपका कोई और सवाल हो कमेंट कर देना। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।